अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये फोल्ड की माइक्रा 8 सिलेंडर है। इसमें दिक्कत आ रही थी स्टीयरिंग की, जो हमने खोला हुआ है। स्टीयरिंग काटने पर इसमें खटखट की आवाज़ आ रही थी। तो इसमें का ये एंड ये ख़राब था। इसको हमने नया मंगवाया है। ज़्यादातर दिक्कत स्टीयरिंग की एंड की आती है। अगर ये स्टीयरिंग आपकी चलाते वक्त काटते वक्त आवाज़ आए खट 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 की, तो समझ लीजिए ये एंड ख़राब हो गया। इसलिए हम लोग इसको अब नया लगाएंगे। इंशाल्लाह गाड़ी सही हो जाएगी। उधर हमने लगा दिया है। उधर वाला ख़राब ये पड़ा हुआ है। ये हमने नया लगाया है, ये ख़राब पड़ा है। इधर का कंप्लीट है। अगर आपको पता नहीं है कि कैसे खोलना है कैसे लगाना है, तो एकदम आसान है। इसमें एक बोल्ट है, यहाँ से खोलना है, दूसरा यहाँ से खोलना है। ये एंड निकल जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल।